हेलो दोस्तों, आज हम एक्सपेरिमेंट करेंगे। यानी अगर आपकी ब्लूटूथ ख़राब हो गई है या आपकी ईयरफोन ख़राब हो गई है दोस्तों, तो आप क्या करना है। अगर आपके ईयरफोन और ब्लूटूथ दोनों ख़राब है, इसके ब्लूटूथ के स्पीकर आप अपनी ईयरफोन में लगा सकते हैं दोस्तों। तो आज हम एक्सपेरिमेंट यही करने जा रहे हैं, देखते हैं मेरा दोस्तों एक्सपेरिमेंट कामयाब होता है नहीं होता है। तो वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों। तो देखो दोस्तों, ये मैंने अपनी ब्लूटूथ का एक स्पीकर निकाला है। तो इसी स्पीकर को करना क्या है, ये दो वायर होते हैं, एक रेड कलर का और एक तांबे का कलर होता है। ओके दोस्तों, तो इसको जला लेना है, सेम कलर को सेम कलर में मैच कर देना है। ओके दोस्तों, जो इसमें चेक करते हैं। तो ये देखो दोस्तों, मेरा स्पीकर बजने लगा है दोस्तों, मेरा एक्सपेरिमेंट कामयाब है। आप भी सेम इसमें दूसरे वाले में भी सेम जोड़ सकते हैं। ओके दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई।